Assalamu alaikum, dear students. Welcome to the course of International Relations for undergraduate classes conducted by Composite Institute of Information Technology, Virtual Campus Islamabad. Dear students, we did the chapter of United Nations Organizations, and today we will be doing a new topic. Let's have a summary of the previous lecture. In this previous topic of United Nations, we discussed that United Nations organization was established in which year? It was soon after World War II. It was in 1945. And the date is 24 October, jisko Aqwam Mutahida ka din kaha jata hai. Aakhir kyun zarurat pesh aayi ke is tanzeem ko banaya jaye? So because we know that before United Nations organizations, we have a very horrible war. It was World War II. Therefore, the leaders deemed a need to make an organization that would work for the peace. Isiliye United Nations organization was made to prevent a future war. Isi ke saath, the next purpose was to maintain peace, to promote peace globally, internationally in the world. And with this organization would also help in establishing friendly relations between different countries. Isi ke saath, it would also promote and protect human rights, and also would protect the violation of these human rights. And lastly, it would help in seeking international cooperation in achieving these objectives. So these were the main purposes of United Nations organizations. Iska structure kya hai, iske functions kya hai? So there are six structures of United Nations organizations. You can see it is General Assembly, then Security Council, Economic and Social Council, the Trusteeship Council, the International Court of Justice, and the Secretariat. What is the structure of each of them? The General Assembly, which is the largest body of the United Nations. Aakhir kya kaam karti hai ye? So because General Assembly is the largest body of the United Nations, so it has main functions. It discusses budget of the United Nations. Iske saath, it admits new members to the Assembly. It also discusses issues related to peace and security. And similarly, it elects members to different bodies of the United Nations. Ab iske baad aata hai Security Council, which is the executive body. Aur ye ek mukhtasar si body hai. Isme kitne arkan hai? So there are 15 members. Out of these 15, 5 are permanent members, while 10 are non-permanent members. The non-permanent members are elected for a period of how much years? Yes, it is for 2 years. And it is because the executive body of the United Nations. So it through its decisions, it tries to maintain peace and security in the world. It has other function as well. It can recommend actions against a state if it is not obeying the international law and is becoming a threat to the international peace. So, isi ke saath, because there are also 5 permanent members and they do not retire, and their members are, can you recall? It's America, USA, it's UK, United Kingdom or Britain, then France, China and Russia. Aur jo baaki 5 hain, so they are elected for a period of 2 years. And the permanent members have got a power which is called a veto power, through which they can veto any bill if they like. Economic and Social Council work for the social and economic progress of the member countries. Trusteeship looks for those territories which are taken from the masters, from the colonial masters, and they would be administered and they would be improved in a way that when they are capable of self-government, so they would be given independence. International Court of Justice is the judicial organ. It has 15 judges and they are elected for how many years? 9 years. But after every 3 years, how many judges retire? 5 judges retire
every 3 year. Secretariat is the office of the United Nations. It has a large number of staff. It keeps the record and prepare agendas for the Security Council and General Assembly. And the head of Secretariat is called Secretary General. Aajkal Secretary General kaun hai? Ji, he is Ban Ki-moon. Achievements of United Nations. It has helped in peacekeeping. There are a number of peacekeeping operations and missions of UN in different parts of the world where there are situation is not comfortable, the situation is not proper, and there are conflicts going on. Similarly, it has helped in strengthening nation-state system. It has also helped in disarmaments, in which it encouraged the member countries, especially the superpowers, to reduce their weapons and also to control the spread of nuclear weapons. It has also protected human rights violations and give different resolutions on the promotion of human rights. Isi ke saath isne food aid mein bhi kaafi kaam kiya hai. It feeds many people who are without food and who are struck by some bad situation, some natural calamities. For example, flood hai, earthquake hai, ya iske saath wars hain, conflicts hain. It also helped the refugees and provide them shelter and food. It has also helped in health and has fight against many diseases. It also provides vaccination to different countries for protection from different kind of diseases. It also monitor elections and encourage democratic process and is opposed to dictatorship regimes. Iske kuch failures bhi hain. Failure kahan pe hai? It hasn't solved the problem of Kashmir. The Kashmiri problem is still under its agenda since 1948. Isi ke saath Israel ki aggression jari hai. The problem of Palestine is still there. Isi tarah Cuban missile hai, in which the Soviet Union installed some missiles in Cuba against US, and it was a very horrible situation. It was close to a nuclear conflict and it was then solved, but UN was silent. It could not have any active role in solving this problem. Isi ke saath we see that United Nations is now very dominated by the Western powers, especially by the US, because it is the greatest financier of United Nations. And therefore, it has lacked neutrality, and sometimes most of the decisions are influenced by the superpower. Similarly, it hasn't worked for the deteriorating world climate. It has passed resolutions, but still more has to be done. And in the proliferation of nuclear weapons, although it has helped in the spread of nuclear weapons throughout the globe, but still some of the countries have acquired nuclear weapons. And similarly, lastly, it has failed in preventing the genocides in especially Bosnia and Kosovo, where many refugees were killed, many people were killed, and UN was very late in taking actions. Iske alawa bhi kaafi failures hain. These were some of the major failures. With this, we would start the new chapter. Ab UNO ban gayi hai. Second World War khatam ho gayi hai. So we see that there arise some conflicts after World War II. The world was expecting that now there would be peace and there would be security. But the world witnessed that the situation became very alarming. There was a race for arms. There was a race for weapons, and the situation was getting very close to a nuclear war. The world was very close to destruction. Aakhir kaun se aise developments hue jiski wajah se the world was so near to a nuclear war. So we would study about these conflicts and the role of organizations and see how these problems emerged, what were the causes, and then how are they solved. So with this, in this chapter, we would study about the Cold War. Then we would study about NATO, the Warsaw Pact, CETO, CENTO, and OIC. So these are some of the major topics in this unit. Let's begin our chapter with the first one called Cold War.
अब क्वेश्चन ये है कि व्हाट इज कोल्ड वॉर? अगर आप इस लफ्ज को देखें तो ये कोल्ड है एंड देन देयर इज वॉर. सो इज वॉर कोल्ड? बिकॉज द वॉर इज नॉट कोल्ड, वॉर इज बेसिकली हॉट एंड देयर आर कॉन्फ्लिक्ट्स, देयर आर टेंशंस, देयर आर किलिंग्स एंड देयरफॉर द टर्म इज बेसिकली हॉट वॉर. सो व्हाट डू वी मीन बाय कोल्ड वॉर? जी अगर आप सोचें, सो दिस मे मीन दैट दिस इज नॉट द एक्चुअल वॉर, दिस इज नॉट अ ब्लडी वॉर इन विच देयर इज एक्चुअल कॉन्फ्लिक्ट्स एंड द पार्टीज टारगेट ईच अदर. रादर इट इज अ सिचुएशन, इट इज अ स्टेट ऑफ अफेयर इन विच देयर इज बेटर रिलेशंस बिटवीन द टू पार्टीज. दो जो पार्टीज हैं, जो दो फरीक हैं, उनके बीच में काफ़ी तलख लम्हात होते हैं, उनकी रिलेशंस अच्छे नहीं होते, वो एक दूसरे से नफरत करते हैं, लेकिन एक दूसरे के साथ लड़ते भी नहीं हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर वो लड़ने पे आ जाएं, तो हो सकता है कि दोनों ही तबाह हो जाएं, क्योंकि दोनों इतने ताकतवर हैं कि आखिर में लड़ने से दोनों की पावर ख़त्म हो जाएगी या दोनों का नुकसान होगा. इसलिए वो सिर्फ अपने दिल में नफरत रखते हैं और इसी के साथ कुछ ऐसे स्ट्रेटजीज इस्तेमाल करते हैं ताकि दूसरे के खिलाफ अपने अपने साथ और फरीक को मिलाएं और दूसरे को कमज़ोर कर ले, उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं. सो दिस वॉज द सिचुएशन डेट अराइज आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू. इसमें जो दो पार्टीज इन्वॉल्व है वो दो सुपर पावर्स हैं विच इमर्ज्ड आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू. इसमें एक अमेरिका है और दूसरा उस वक्त सोवियत यूनियन के नाम से एक मुल्क है जिसे अब रशिया कहते हैं. सो सोवियत यूनियन एंड यूनाइटेड स्टेट्स दे वर इन्वॉल्व्ड इन दिस कोल्ड वॉर. इन दिस कोल्ड वॉर देर वॉज हॉस्टिलिटी, देर वॉज कन्फ्रंटेशन बिटवीन दीज टू स्टेट्स एंड देन दे फॉर्म्ड अ ब्लॉक एंड दैट द हॉस्टिलिटी बिटवीन द टू ब्लॉक्स वॉज राइजिंग आफ्टर द एंड ऑफ वर्ल्ड वॉर टू. तो ये जो स्टेट ऑफ अफेयर्स है, ये जो कंडीशंस है, ये जो टाइम है जिसमें इन दोनों स्टेट्स के बीच में ये सर्द जंग रही है कि एक दूसरे के साथ रियली लड़ तो नहीं रहे लेकिन दे आर इन्वॉल्व्ड इन अ प्रॉक्सी वॉर. वो कुछ कुछ जगहों पे औरों के साथ मिलके एक दूसरे के खिलाफ प्रोपेगंडा कर रहे हैं और एक दूसरे के खिलाफ स्पाइंग कर रहे हैं, जितना उनसे हो सकता है वो एक दूसरे को वीक करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअली उनके खिलाफ एक लार्ज स्केल वॉर नहीं आ रही. सो दिस इज व्हाट वी मीन बाय कोल्ड वॉर. दिस वर्ड वॉज फॉर द फर्स्ट टाइम यूज बाय द पर्सन कॉल्ड बर्नार्ड बैरुच इन 1947, जिसमें उन्होंने एक स्पीच की थी इन कैरोलिना लेजिस्लेचर, साउथ कैरोलिना की जो इस मुकन्ने ना है. तो उन्होंने उस स्पीच में ये वर्ड यूज किया था कि वी आर टूडे इन द मिड्स ऑफ अ कोल्ड वॉर, कि हम इस वक्त एक सर जंग के दरमियान खड़े हैं. सो फ्रॉम हेयर द कोल्ड वॉर कंसेप्ट वॉज एलेबोरेटेड. इट डिड नॉट रिजल्ट इन एन एक्चुअल आउटब्रेक ऑफ अ वॉर. जिस तरह बता दिया कि इसमें कोई एक्चुअल वॉर नहीं होती, सिर्फ पीछे पीछे एक दूसरे के खिलाफ प्रोपेगंडा होता है, साजिशें होती रहती हैं उसको कमजोर करने की. तो ये कोल्ड वॉर की सिचुएशन है. सो द कोल्ड वॉर रिजल्टेड इन एन आर्म्स रेस, डिप्लोमेटिक कन्फ्रंटेशन, प्रॉक्सी वॉरफेयर एंड आइडियोलॉजिकल कंपटीशन. तो इस सर जंग में क्या होता है, आर्म्स रेस है, दोनों अपने हथियार को इंक्रीज करने की तगड़ों में लगे हुए हैं, उनके बीच में हथियारों की एक खतरनाक दौड़ है. सो दे वॉन्ट टू एक्वायर एज मच एज डेडली वेपन्स एज दे कैन, सो डेट दे कैन मेक देमसेल्व्स वेरी स्ट्रॉन्ग. इसी तरह दे आर इन्वॉल्व इन डिप्लोमेटिक कन्फ्रंटेशन, एक दूसरे के खिलाफ सफारती सतह पे कशीदगी उनके बीच में जारी है, एक दूसरे के खिलाफ सफारती सतह पे एक दूसरे के खिलाफ प्रोपेगंडा कर रहे हैं और अपने लिए फ्रेंड्स गेन कर रहे हैं और दूसरे के लिए उनके बीच में एनिमी या दुश्मन पैदा कर रहे हैं. इसी तरह प्रॉक्सी वॉरफेयर है कि एक्चुअल वार तो नहीं है लेकिन एक जंग की हालत में दोनों मौजूद हैं और दोनों के बीच में एक नजरियाती कश्मकश है, एक नजरियाती कशीदगी है, बिकॉज दे हैव ऑपोजिट आइडियोलॉजीज. अमेरिका में कैपिटलिज्म है, सोवियत यूनियन में सोशलिज्म है.
दोनों एक दूसरे के खिलाफ जिद्दोजहद में हैं, एक दूसरे के खिलाफ नबर्द आजमा हैं और एक दूसरे को ख़त्म करने की कोशिश में हैं. सो बिकॉज ईच वन फील्स डैट द अदर इज बेंट ऑन फिनिशिंग इट, इसलिए वो अपनी बका के लिए मेहनत कर रहा है, वो अपने लिए मजीद फ्रेंड्स ढूंढ रहा है ताकि अपने दुश्मन के खिलाफ अपने आप को मजबूत बना सके. सो दिस वॉज वट वॉज द सिचुएशन आफ्टर वर्ल्ड वार टू. इट बिगेन इन द वेक ऑफ वर्ल्ड वार टू विद द कोलैप्स ऑफ ग्रैंड अलायंस बिटवीन US, ब्रिटेन एंड सोवियत यूनियन. तो रिमेंबर वर्ल्ड वार टू में तो ये जो तीन ममालिक हैं ये दोस्त बन गए थे, इन्होंने एक मजबूत अलायंस बना दिया था अपनी दुश्मन के खिलाफ जो कि जर्मनी और जापान थे. लेकिन उस वक्त दिस ग्रैंड अलायंस विच वॉज कंपोज्ड ऑफ US, यूनाइटेड स्टेट, सोवियत यूनियन एंड ग्रेट ब्रिटेन, सो दिस वॉज वर्किंग फॉर इट्स ओन प्रोटेक्शन. लेकिन जब जंग के असरात खत्म हो गए, जब जंग खत्म हो गई और सिक्योरिटी आ गई, तो फिर इनके बीच में जो असल कश्मकश थी, जो इनके बीच में एक निज़ायती इख्तिलाफ था, वो बिल्कुल सामने आ गया और सारी दुनिया ने विटनेस कर लिया कि दीज टू कैंप्स आर अपोजिट ऑफ ईच अदर, दे बेंट ऑन डिस्ट्रॉइंग ईच अदर. तो US और सोवियत के खिलाफ जो एक इख्तिलाफ था जो कि वर्ल्ड वार टू की वजह से जरा सा दब गया था, वो फिर खुल के सामने आ गया. सो इन कंट्रास्ट टू ट्रेडिशनल वॉर्स विच वन कैन डेट विद सम प्रिसिशन, अ डिक्लेरेशन ऑफ वॉर और एन इन्वेशन और अटैक, देर इज नो क्लियर स्टार्टिंग डेट फॉर द कोल्ड वॉर. हम कोई एग्जैक्ट डेट नहीं बता सकते कि कोल्ड वॉर एक्चुअली किस तारीख को शुरू हुई या कौन से साल में शुरू हुई, क्योंकि ये एक एक्चुअल वॉर तो है नहीं जिसमें एक स्टेट दूसरे के खिलाफ ऐलान जंग कर देती है और इसकी बाकायदा एक डेट होती है. लेकिन यहाँ पे चूंकि ये एक इसकी डिवेलपमेंट रही है, ये आराम आराम से ये नफरतें बढ़ी हैं, इसीलिए इसकी एग्जैक्ट तारीख का या ईयर का पता नहीं है. इंस्टेड देयर एग्जिस्ट अ ग्रेजुअल एस्केलेशन ऑफ टेंशन, कि कशीदगी में एक बतदरीज इजाफा होता रहा है वक्त के साथ साथ. सम हिस्टोरियन आल्सो ट्रेस इट्स ओरिजिन टू 1917 रिवोल्यूशन एज कम्युनिज्म स्ट्राइव्स अगेंस्ट डेमोक्रेटिक आइडियल्स एंड प्राइवेट प्रॉपर्टी. तो कुछ जो तारीखदान हैं वो ये सोचते हैं कि 1917 से ही दोनों के बीच में ये कोल्ड वॉर शुरू हो चुकी थी. 1917 में क्या हुआ, 1917 में रशिया में इनकलाब आया, उसे रेड रिवोल्यूशन कहते हैं, जिसमें उस वक्त जो कम्युनिस्ट पार्टी थी दे विन एंड दे आउस्टेड द गवर्नमेंट एंड फुली टेक द कंट्रोल ऑफ सोवियत यूनियन एंड इम्पोज्ड कम्युनिज्म इन रशिया. बट कम्युनिज्म इज अगेंस्ट कैपिटलिज्म बिकॉज कम्युनिज्म इज अगेंस्ट डेमोक्रेटिक आइडियल्स वाइल कैपिटलिज्म स्टैंड्स फॉर and supports democracy, the rights of people and equality. जबकि कम्युनिज्म इसके खिलाफ है, it says everything belongs to state, state is superior. इसी के साथ कम्युनिज्म is against private property. तो कुछ मुखरिहीन के मुताबिक 1917 से ही ये कोल्ड वार शुरू हो चुकी थी, लेकिन उस वक्त इतनी नुमाया नहीं दिया. लेकिन आफ्टर वर्ल्ड वार टू द रियल डिफरेंसेज इमर्ज्ड. इसी के साथ कुछ जो मुहरिखीन हैं वो ये भी कहते हैं कि सर विंस्टन चर्चिल, हु इज सर विंस्टन चर्चिल, जी ही इज द ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर, ही वाज द ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर टू. तो उनकी एक स्पीच थी जो कि उन्होंने की थी, और उनकी ये जो स्पीच है तो कुछ लोगों के मुताबिक, कुछ राइटर्स के मुताबिक ये जो स्पीच है, दिस आल्सो helped in rising the Cold War. It has also escalated Cold War. It has motivated Cold War. तो ये जो स्पीच है इसने भी सर जंग को हवा दी है. आखिर इस स्पीच में चर्चिल ने क्या कहा, देखते हैं और पढ़ते हैं. सो इन 1946 दिस स्पीच वॉज मेड बाई चर्चिल. इन द स्पीच चर्चिल सेड, फ्रॉम स्टेटिन इन द बाल्टिक टू ट्रिएस्टी in the Adriatic, an iron curtain has descended across the continent.
मतलब क्या है? सेटिन और ट्रिएस्टी, ये दो मकाम है। ट्रिएस्टी कॉन्टिनेंट में, जो यूरोप का कॉन्टिनेंट है, ये नीचे आ रहा है, और जो स्टेटिन है ये ऊपर आ रहा है कॉन्टिनेंट किया। तो इनके बीच में एक वसी वरीज इलाका है, और इनके बीच में काफ़ी ज़्यादा स्टेट्स हैं। तो चर्चिल के मुताबिक ये जो स्टेटिन से लेके ट्रिएस्टे तक जितनी भी एरिया है, तो इसके बीच में एक लोहे की दीवार आ गई है, इसके बीच में एक लोहे का पर्दा बन गया है। ये लोहे का पर्दा ऐसा है कि इसने ईस्टर्न यूरोप और वेस्टर्न यूरोप को डिवाइड कर दिया है, इसने दोनों को ब्लॉक कर दिया है। अब वेस्टर्न यूरोप के लोग ईस्टर्न यूरोप नहीं जा सकते। क्यों नहीं जा सकते? क्योंकि ये आयरन कर्टन है, ये लोहे की दीवार है, जहाँ से वो आगे नहीं जा सकते, क्योंकि सोवियत यूनियन उनको आगे जाने नहीं दे रहा, वो उनको ब्लॉक करता है। उन्होंने पाबंदियाँ लगाई हैं कि वेस्टर्न यूरोप के लोग ईस्टर्न यूरोप में नहीं आ सकते। इसी तरह ईस्टर्न यूरोप के लोगों को अलाउड नहीं था कि दे मूव टूवर्ड्स वेस्टर्न यूरोप। तो बिल्कुल ये दोनों एक होल में बंद हो गए हैं, इनके बीच में एक लोहे की दीवार सी, एक लोहे का पर्दा बन गया है। मतलब एक एजिटेशन वाली बात थी, उनको काफ़ी इस पे तैश आया कि इन्होंने इस पर लोहे की दीवार को कह दिया है, हालांकि हम सिर्फ अपने आप को अलग रखना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने काफ़ी नेगेटिव वर्ड यूज़ कर लिया है। आगे वो कहते हैं कि बिहाइंड डेट लाइन लाई ऑल द कैपिटल्स ऑफ एंशियंट स्टेट्स ऑफ सेंट्रल एंड ईस्टर्न यूरोप। और ये जो लोहे की दीवार है, इस लाइन के पीछे वो हमारे पास वो जो हमारे कदीम असासा हैं यूरोप के, सेंट्रल यूरोप और ईस्टर्न यूरोप के, वो हमसे कट गए हैं, वो हमसे जुदा हो गए हैं, वो इस दीवार के पीछे रह गए हैं, अब हमारी वहाँ तक रसाई हासिल नहीं है। इंक्रीजिंग मेजर ऑफ कंट्रोल फ्रॉम मॉस्को। और ये जो स्टेट्स हैं ईस्टर्न यूरोप के और सेंट्रल यूरोप के, तो इनको कंट्रोल किया जा रहा है मॉस्को से, ये मॉस्को के कंट्रोल में आ गए हैं, हमसे ये दूर हो गए हैं, हमें अलहदा कर दिया गया है। तो इस स्पीच ने भी कोल्ड वॉर को हवा दी। उन्होंने ईंधन का काम दिया, जिस तरह ईंधन आग पे डाला जाता है, तो लिहाजा दिस स्पीच वॉज ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर एस्केलेटिंग द कोल्ड वॉर। लेट सी इन दिस इमेज व्हाट इज आयरन कर्टन। तो आपको ये यूरोप का कॉन्टिनेंट नजर आ रहा है, और इसमें आपको एक रेड लाइन नजर आ रही है। ये जो रेड लाइन है, ये आयरन कर्टन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो आप देख सकते हैं, इफ यू लुक एट द टॉप ऑफ द लाइन ऑन योर स्क्रीन, तो ये आप समझें कि ये बाल्टिक का एरिया है। तो यहां से ये बाल्टिक का इलाका, ये लाइन शुरू हो रही है, और फिर ये स्क्रीन के नीचे जहां पे आपको रेड लाइन नजर आ रही है, तो ये एड्रियाटिक का इलाका है। तो ऊपर बाल्टिक से लेके नीचे, अब नीचे जो स्क्रीन है जहां पे एड्रियाटिक का इलाका है, तो ये सारी लाइन जो है, जिसने ईस्टर्न यूरोप को और वेस्टर्न यूरोप को अलग कर दिया है, आप देख सकते हैं कि एक तरफ जो लाइन है लेफ्ट में आपको नजर आ रहा है कि वेस्टर्न यूरोप के इलाके हैं, और ये कट गए हैं ईस्टर्न यूरोप के इलाके से, जो कि आपके राइट स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं। और ये जो रेड लाइन है, यहाँ के क्रॉस मूवमेंट पॉसिबल नहीं है। सो दिस लाइन इज रिप्रेजेंटिंग आयरन कर्टन। एक तरफ कम्युनिस्ट स्टेट्स हैं, दूसरी तरफ कैपिटलिस्टिक स्टेट्स हैं। सो दिस वॉज व्हाट वॉज द स्पीच ऑल अबाउट। इसी के साथ कुछ और भी डेवलपमेंट्स हुई हैं, जिसने कोल्ड वॉर को मजीद तकवीत दी, उसको मजीद बढ़ाया। उसमें एक जो पॉलिसी है, वो यूएस की पॉलिसी है टू फिल द वैक्यूम क्रिएटेड बाय ब्रिटिश डिपार्चर, एंड दिस वॉज डिसलाइक्ड बाय सोवियत यूनियन, बिकॉज सोवियत यूनियन रिगार्डेड इट एज अगेंस्ट इट्स ओन टेरिटोरियल एग्जिस्टेंस। क्या मतलब है इसका? कि जब आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू ब्रिटेन और इस तरह जो बाकी यूरोपियन मास्टर्स हैं, बिकॉज दे वर नॉट एबल टू कंट्रोल देयर कॉलोनीज, सो देयरफॉर दे गिव इंडिपेंडेंस टू देयर कॉलोनीज। अब जब वहां से ब्रिटेन और बाकी यूरोपियन पावर्स जा रहे हैं, तो इसलिए वहां पे एक पावर की खिला पैदा हो रही है। एक पावर जो वहां पे पहले मौजूद थी, अब वो पावर वहां से हट रही है। तो इसे कहते हैं वैक्यूम, पावर वैक्यूम। अब यूएस नहीं चाहता कि ये जो वैक्यूम है ये यहां पे पैदा हो, क्योंकि अगर बर्तानिया वहां से चला गया, उन स्टेट से चला गया, तो वहां पे पावर कम हो जाती है,
और इस एसना में सोवियत यूनियन को ये एक मौका मिलेगा कि वो इन जगहों पे आके अपना असर रसूख बढ़ाए, इन इलाकों पे अटैक कर ले और इनको भी कम्युनिस्ट बना दे। इसलिए द यूएस डिड नॉट वांट दिस पावर वैक्यूम टू बी लेफ्ट एंड देयरफॉर दिस स्पेस दिस वैक्यूम शुड बी फिल्ड बाय यूएस। तो जहां जहां से बरतानिया निकल रहा है तो वहां पे यूएस अपने आप को एंटर कर रहा है, अपनी एग्जिस्टेंस को इंश्योर कर रहा है ताकि सोवियत यूनियन वहां पे ना आ सके और वहां पे कम्युनिज्म को ना फैला सके। इसी पॉलिसी को यूएस की पॉलिसी टू फिल द वैक्यूम क्रिएटेड बाय ब्रिटिश डिपार्चर, बट दिस पॉलिसी वॉज नॉट लाइक बाय सोवियत यूनियन, क्योंकि वो खुद सोच रहे हैं कि अमेरिका ये जो कर रहा है तो ये हमें वहां पे ना आने के लिए कर रहा है, हमारे दाखले को रोक रहा है, ये सब कुछ हमारे अगेंस्ट है। सो दिस ब्रीड हैट्रिड बिटवीन द टू पार्टीज एंड देयरफॉर सोवियत यूनियन वाज एंग्री ऑन दिस पॉलिसी एज वेल। दिस आल्सो इंक्रीजेस द इंटेंसिटी ऑफ कोल्ड वॉर। इसी के साथ ये जो कुछ इसमें एग्जाम्पल नजर आ रही है कि इसमें रीमिलिटराइजेशन ऑफ ग्रीस एंड सपोर्टिंग न्यूली इंडिपेंडेंट स्टेट्स विद इकोनॉमिक एंड मिलिट्री असिस्टेंस। ग्रीस को अमेरिका ने दोबारा रीमिलिटराइज किया, उसकी मिलिट्री पावर को दोबारा इंक्रीज किया ताकि रशिया वहां पे अपना सुरसूख ना बना सके, वहां पे उसको ऑक्यूपाई ना कर सके। इसी तरह जो जो स्टेट्स इंडिपेंडेंस हासिल कर रहे थे, जिस तरह हमने पहले भी पढ़ा था कि द नेशन स्टेट सिस्टम स्प्रेड टू नॉन यूरोपियन स्टेट्स, तो ये जो कॉलोनीज थे, सो व्हेन दे वर गेटिंग इंडिपेंडेंस, सो व्हाट हैपेंड वाज दैट द यूरोपियन पावर्स वर मूविंग एंड यूएस वाज इंटरफेयरिंग, इट वाज कमिंग इनटू दोस पार्ट्स इनटू दोस स्टेट्स एंड वाज गिविंग देम डिफरेंट काइंड ऑफ असिस्टेंस। उनको यूएस ने काफी इमदाद फराहम की, इमदाद इकोनॉमिक भी, पैसों के हवाले से, फंड के हवाले से, और साथ में इट आल्सो प्रोवाइडेड मिलिट्री हेल्प, इट आल्सो प्रोवाइड मिलिट्री असिस्टेंस एंड वेपन्स। दिस कैन आल्सो बी टेकन इन द केस ऑफ पाकिस्तान एज वेल, कि पाकिस्तान को भी काफी इमदाद मिल गई आफ्टर इट्स इंडिपेंडेंस बिकॉज अमेरिका डिड नॉट वॉन्ट रशिया टू इंक्रीज इट्स इन्फ्लुएंस इन साउथ एशिया। और इस तरह बहुत से कंट्रीज में अमेरिका ने ये पॉलिसी बना दी विच वॉज डिसलाइक्ड बाय सोवियत यूनियन। इसी के साथ कुछ जो सस्पेशन है, कुछ जो शकूक व शुबहात हैं, वो सोवियत यूनियन के दिल में भी आ गए, क्योंकि एक तो ये जो फिलिंग ऑफ द वैक्यूम बाय यूएस है, एक तो इसकी वजह से काफी उनके दिल में शकूक आए अगेंस्ट यूनाइटेड स्टेट्स, कौन से बाकी ऐसे स्टेप्स थे जो कि यूएस ने किए और जिसकी वजह से सोवियत यूनियन के दिल में शकूक व शुबहात पैदा हुए एंड दे वेंट फॉर द कोल्ड वॉर। तो कुछ उसमें ही मौजूद है कि बेस्ड ऑन यूएस रिफ्यूजल टू एस्टेब्लिश डिप्लोमेटिक रिलेशन टिल 1933, रशिया में 1917 में रिवॉल्यूशन आया, 1917 में वहां पे नई गवर्नमेंट बनी, कम्युनिज्म वहां पे स्प्रेड हुआ, फैल गया, लेकिन यूनाइटेड स्टेट ने उसको मंजूर नहीं किया, उसको कबूल नहीं किया और उन्होंने रशिया के साथ अपने सफारती ताल्लुकात नहीं बनाए। यहां तक कि 1933 तक अमेरिका डिड नॉट एस्टेब्लिश डिप्लोमेटिक रिलेशंस विद सोवियत यूनियन। सो ये जो इतना लंबा अरसा है जिसमें अमेरिका ने अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस एस्टेब्लिश नहीं किए सोवियत यूनियन के साथ, तो इसकी वजह से सोवियत यूनियन के दिल में उसके खिलाफ एक खलश रही है कि अमेरिका ऐसे क्यों कर रहा है, क्योंकि अमेरिका उसको पसंद नहीं करता। यूएस कीपिंग सीक्रेट ऑफ मैनहट्टन प्रोजेक्ट ऑफ मेकिंग एटम बॉम्ब, ये वर्ल्ड वॉर टू के दरमियान अमेरिका ने एक प्रोजेक्ट भी शुरू कर लिया था जिसका नाम है मैनहट्टन प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट किस चीज के बारे में था? ये प्रोजेक्ट एक खुफिया प्रोजेक्ट था जिसमें अमरीका खुफिया तौर पर एटम बम बना रहा था, एटम बम की तैयारी कर रहा था, उसका न्यूक्लियर प्रोग्राम जारी था और ये दुनिया का पहला न्यूक्लियर प्रोग्राम था जो कि अमेरिका ने स्टार्ट किया था एंड इट वाज एम्ड एट मेकिंग एटम बम फॉर द सिक्योरिटी ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स। लेकिन अमेरिका ने इस प्रोजेक्ट के बारे में
सोवियत यूनियन को कुछ नहीं बताया, उसको खुफिया रखा, तो सोवियत यूनियन के दिल में भी ये बात अगेन पैदा हो गई कि ये जो इतना बड़ा प्रोजेक्ट था और अमेरिका एक इतना बड़ा मोहलिक हथियार बना रहा था, तो आखिर इसको जंग के दौरान शेयर करना चाहिए था कि जब जंग अजीम में ये दोनों पार्टनर्स हैं, सो अमेरिका वॉज हैव अ रिस्पॉन्सिबिलिटी टू शेयर दिस न्यूज एंड दिस प्रोजेक्ट विद सोवियत यूनियन एंड शुड हैव इन्फॉर्म्ड हर कि ऐसे एक प्रोजेक्ट चल रहा है, बट यूएस kept it secret from its partner. इसी के साथ delaying in opening second front against German के जंगी अजीम के दौरान रशिया चाहता था कि अमरीका एक दूसरा फ्रंट, एक दूसरा जंगी महाज जर्मन के खिलाफ ओपन कर दे, तो जब अमरीका एक दूसरा महाज ओपन करेगा तो जर्मन वहाँ पर इन्वॉल्व हो जाएंगे, तो अगर जर्मन वहाँ पर इन्वॉल्व हो गए तो यहाँ पर रशिया को कुछ सुकून का सांस मिल जाएगा, क्योंकि कुछ जर्मन्स वहाँ पे जब मूव करेंगे तो यहाँ पे रशिया को कुछ एडवांटेज हासिल हो जाएगा. लेकिन अमेरिका ने जो दूसरा जंगी महाज है उसके बनाने में, उसको स्टार्ट करने में कुछ ताखीर की. रशिया के दिल में ये बात पैदा हुई कि आखिर अमेरिका ये ताखीर क्यों कर रहा है, इसीलिए कि अमेरिका चाहता है कि जो रशिया है वो जर्मन के खिलाफ पिट जाए, जर्मन के खिलाफ काफ़ी कमज़ोर हो जाए, तो उसके बाद वो दूसरा महाज खोलेगा और उसके बाद वो जंग करेगा. लेकिन उस वक्त रशिया ने जर्मन को कुछ काफ़ी कमज़ोर कर चुका होगा, लेकिन रशिया भी कमज़ोर हो चुका होगा, और उसके बाद एडवांटेज किसको जाएगा, जी यूएस को जाएगा. तो इसलिए उसके दिल में ये हमेशा एक खलिश रही है, हमेशा शक रहा कि अमरीका आखिर ताखिर क्यों कर रहा था. अगर अमरीका जल्दी सेकेंड फ्रंट ओपन कर दे तो यहाँ पे रशिया विल गेट सम मूवमेंट ऑफ रिलीफ एंड देयरफॉर इट कैन अगेन गो विद मोर अटैक्स. सो दिस वाज अगेन वन ऑफ द कॉज ऑफ यूएस सोवियत यूनियन सस्पेशन. और इसी के साथ जब अमेरिका ने जापान के ऊपर एटम बम गिराया, उसके जो दो शहर थे हिरोशिमा और नागासाकी, तो अमेरिका ने इसको भी खुफिया रखा और उन्होंने सोवियत यूनियन को ये नहीं बताया कि शी इज गोइंग एन अटैक ऑन जापान विद एटम बम. तो दिस वॉज अगेन नॉट शेयरिंग द सीक्रेट, नॉट शेयरिंग द स्ट्रेटेजी विद सोवियत यूनियन, एंड द एटम बम वॉज यूज ऑन जापान विदाउट इन्फॉर्मिंग सोवियत यूनियन. सो बिकॉज ऑफ दिस सोवियत यूनियन वॉज नॉट वेरी हैप्पी, इट वॉज डाउटफुल ऑफ यूएस इंटेंशन. अब इसके साथ यूएस के दिल में भी काफी शकुक शुभात पैदा हुए हैं बिकॉज ऑफ सोवियत यूनियन एक्शंस. आखिर यूएस के कौन से शुभात हैं, कौन से उनके डाउट्स हैं, तो वो ये हैं. बेस्ड ऑन सोवियत यूनियन नॉट कंडक्टिंग इलेक्शन इन द ईस्ट जर्मनी, क्योंकि ये बात तय हुई थी कि जब जर्मनी डिवाइड हो जाएगा इनटू ईस्ट जर्मनी एंड वेस्ट जर्मनी, डिवाइड तो खैर नहीं था, सिर्फ उन्होंने कुछ हिस्सा रशिया को दिया एडमिनिस्टर करने के लिए, कुछ यूरोपियन पावर्स को दे दिया, कुछ अपने पास रख लिया और अग्री ये किया कि फिर इनमें इलेक्शन होगा और वहाँ पे नई गवर्नमेंट बनाई जाएगी और फिर जर्मनी वापस एक हो जाएगा. लेकिन सोवियत यूनियन ने जंग के बाद वहाँ पे इलेक्शन करने से इनकार कर दिया. आखिर क्यों इनकार किया? दिस वॉज सस्पिशंस टू यूनाइटेड स्टेट्स इरेक्टिंग बर्लिन वॉल. फिर आखिर में सोवियत यूनियन ने क्या किया कि जो उसके कंट्रोल में जर्मनी था, जो कि ईस्ट जर्मनी था, तो उन्होंने उसके जो कैपिटल है जिसका नाम बर्लिन है, तो वहाँ पे एक दीवार बना दिया और काफ़ी लंबी दीवार बनाई, जिसका मकसद ये था कि ईस्ट जर्मनी वेस्ट जर्मनी से कट जाए, क्योंकि वेस्ट जर्मनी यूरोपियन पावर्स के कंट्रोल में था एंड यूएस के कंट्रोल में था, जबकि ईस्ट जर्मनी सोवियत यूनियन के कंट्रोल में था. तो सोवियत यूनियन ने ये दीवार इसलिए बनाई ताकि दोनों जो जर्मन्स हैं वो एक दूसरे से कट जाएं. दिस वॉज नॉट लाइक्ड बाय द वेस्टर्न पावर्स, दिस वॉज नॉट लाइक बाय द यूनाइटेड स्टेट्स एंड यूरोपियन पावर्स. एंड रिफ्यूजल टू हेल्प इन कंस्ट्रक्शन ऑफ एरियाज आउटसाइड सोवियत यूनियन कंट्रोल. एक और बात जो इसमें सारे मुत्तफिक हुए थे कि जंग के बाद जो यूरोपियंस कंट्रीज हैं, तो उनकी कंस्ट्रक्शन के लिए, उनके बनाने के लिए दोनों सुपर पावर्स हेल्प करेंगे, उनकी मदद करेंगे. लेकिन सोवियत यूनियन ने साफ साफ इनकार कर दिया
कि मैं सिर्फ उन इलाकों का रिस्पॉन्सिबल हूँ जो मेरे अंडर हैं, विच मीन्स ओनली द स्टेट्स विच आर इन ईस्टर्न यूरोप एंड नॉट वेस्टर्न यूरोप. अगेन दिस वॉज क्रिएटिंग सस्पिशन. मेंटेनिंग अ लार्ज आर्मी आफ्टर वॉर, जंगी अजीम खत्म हो गई, सेकेंड वर्ल्ड वॉर वॉज फिनिश्ड, बट स्टिल सोवियत यूनियन हैड अ लार्ज आर्मी. इट वॉज पोजेसिंग अ लार्ज आर्मी एंड द यूरोपियन पावर्स, द वेस्टर्न यूरोप एंड यूनाइटेड स्टेट्स, इट वॉज थिंकिंग अगेन एंड अगेन वाई सोवियत यूनियन हैज मेंटेनिंग सच अ लार्ज आर्मी. आखिर इसके पास ये अभी तक इतनी बड़ी फौज क्यों इसने मेंटेन की हुई है, आखिर इसका मकसद क्या है? अब तो जंग नहीं है, अब तो अमन का ज़माना है, अब तो कंस्ट्रक्शन का वक्त है, लेकिन इसके बावजूद सोवियत यूनियन इज मेंटेनिंग अ वेरी लार्ज आर्मी. सो व्हाट इज द पर्पस ऑफ दिस लार्ज आर्मी? मे बी सोवियत यूनियन वॉन्ट टू अटैक द अदर कंट्रीज ऑफ द वेस्ट यूरोप एंड वॉन्ट टू स्प्रेड कम्युनिज्म. सो दिस वॉज हाउ दे वर थिंकिंग. स्प्रेडिंग कम्युनिज्म इन ईस्टर्न यूरोप, और इसी के साथ सोवियत यूनियन ने जो उसके अपने इलाके थे जो उसके कंट्रोल में आ गए थे आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू, तो वहाँ पे उसमें सोवियत यूनियन ने कम्युनिज्म को स्प्रेड किया, कम्युनिज्म को इन्फ्लुएंस किया, वहाँ पे उसका प्रचार किया, एन एंटी अमेरिकन प्रोपेगेंडा. और इसी के साथ सोवियत यूनियन वॉज ऑल्सो स्प्रेडिंग प्रोपेगेंडा अगेंस्ट अमेरिका. इट वॉज क्रिटिसाइजिंग अमेरिका. इट वॉज having a policy against America which was not liked by the Americans. So after World War II, Russia refused to grant independence to Poland and erected Berlin Wall and spread communism there. तो बता दिया था कि जर्मनी जैसा उसको तकसीम किया गया और रशिया ने वहाँ पर एक दीवार बना दी जिसको बर्लिन वॉल कहते हैं, जिसने जर्मनी को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया और अपने हिस्से में उन्होंने कम्युनिज्म को इन्फोर्स कर दिया. इसी के साथ रशिया ने पोलैंड को आज़ादी देनी थी, लेकिन रशिया ने पोलैंड को आज़ादी नहीं दी और वहाँ पे भी कम्युनिज्म को इन्फोर्स कर दिया. इन सम ईयर्स कम्युनिज्म स्प्रेड टू डिफरेंट कंट्रीज, टू डिफरेंट स्टेट्स विच वर अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ सोवियत यूनियन. तो कौन कौन से इलाके हैं जहाँ पर कम्युनिज्म स्प्रेड हुआ या फैल गया? तो वो है बल्गारिया, हंगरी, रोमानिया, अल्बानिया, यूगोस्लाविया, चेकोस्लोवाकिया. सो यू कैन सी दैट कम्युनिज्म वॉज ऑन द इंक्रीज, इट वॉज एक्सपेंडिंग, इट वॉज स्प्रेडिंग, एंड दिस वॉज नॉट लाइक्ड बाय यूनाइटेड स्टेट एंड इट्स एलाइज. इट वॉज अ थ्रेट टू देयर एग्जिस्टेंस कि अगर इसी तरह कम्युनिज्म फैलता गया, इट वुड सून टेक वेस्टर्न यूरोप एंड देन कम्युनिज्म वुड स्प्रेड एंड कम टू United States. As a result, all the democratic ideals of US and the property would be destroyed. So US was trying to defend its national interest. So suspicion and distrust rapidly increased, and Western Europe, supported by US allied, together against Soviet Union communism. तो अब US ने क्या किया? उसने अपने लिए friends ढूंढे. Friends के लिए उन्होंने Western Europe के जो countries थे उनके साथ मिलके एक अपनी एक अलायंस बना दिया. और इस अलायंस का मकसद ये था कि जो सोवियत यूनियन है उसके असर रसूख को ब्लॉक कर दे, उसको स्टॉप कर दिया. तो लिहाजा दिस अलायंस विच वॉज मेड बिटवीन यूएस एंड द कंट्रीज ऑफ द वेस्टर्न यूरोप, प्रेसिडेंट ट्रूमन डिसाइडेड टू कंटेन कम्युनिज्म टू प्रोटेक्ट यूएस इंटरेस्ट एंड अनाउंस्ड ट्रूमन डॉक्ट्राइन in 1947, as communism can easily attract people of war-affected states. President Truman, he became the president after the death of Franklin Roosevelt. Franklin D. Roosevelt was US president during World War II. लेकिन उनकी 1945 में डेथ हो गई. तो जब उनकी डेथ हो गई तो उसके बाद President Truman ने अमेरिका का प्रेसिडेंटशिप का ओहदा संभाला. But the new president was not very friendly towards Soviet Union. He adopted a policy to contain communism. President Truman ने ये पूरा तहैया कर लिया कि उन्होंने कम्युनिज्म का रास्ता ब्लॉक करना है, और इसीलिए उन्होंने एक डॉक्ट्राइन इशू किया जिसका नाम है Truman Doctrine. What is that Truman Doctrine? And why he
enforced Truman Doctrine. Why he introduced Truman Doctrine? क्योंकि President Truman को ये शुबा था कि after Second World War II ये जो यूरोप के कंट्रीज जितने तबाह हो गए हैं, तो अब यहाँ पे जो लोग हैं वो कम्युनिज्म के हक में हो सकता है कि चले जाएं, क्योंकि वहाँ पे डिस्ट्रक्शन है, वहाँ पे प्राइवेट प्रॉपर्टी तकरीबन ख़त्म हो गई है. तो इन यूरोपियन कंट्रीज़ में कम्युनिज्म के फैलने का ज़्यादा ख़तरा है, क्योंकि लोग अब कम्युनिज्म को तरजीह देंगे जहाँ पे सारी प्रॉपर्टी स्टेट के पास हो गया. तो ऐसे सिस्टम में, ऐसे कंडीशन में लोग ज़्यादा प्रेफर करेंगे कि वो कम्युनिज़म को इख्तियार करें. अब कैसे उनको इस कम्युनिज़म के इख्तियार से बचाना है, कैसे कम्युनिज़म को रोकना है, इसके लिए अमेरिका ने ये प्लान किया कि ये जो यूरोप के कंट्रीज़ हैं इनको इमदाद दी जाए, इनको अपना मुल्क दोबारा बनाने में और इनको मिलिट्री स्ट्रॉन्ग करने के लिए इमदाद दी जाए. सो दिस ट्रमन डॉक्ट्राइन वॉज एम्ड एट हेल्पिंग द यूरोपियन कंट्रीज टू मेक देयर कंट्रीज अगेन एंड टू मेक देमसेल्व्स स्ट्रॉन्ग एंड स्टेबल. सो एज एड वॉज गिवन टू ग्रीस एंड टू टर्की टू चेक कम्युनिस्ट इन्फ्लुएंस, तो शुरू में अमरीका ने ये जो इमदाद दी ये ग्रीस को दी और तुर्की को दी. सो टर्की एंड ग्रीस वॉज गिवन दिस एड सो डैट दीज टू कंट्रीज कैन रीबिल्ड देमसेल्व्स एंड कैन मेक देमसेल्व्स स्ट्रॉन्ग, सो डैट सोवियत यूनियन कैन नॉट इन्फोर्स कम्युनिज्म इन दीज इफेक्टेड एरियाज. इसके बाद US also introduced another plan which is called Marshall Plan. तो Marshall Plan Truman Doctrine के साथ कुछ देर बाद introduced हुआ, क्योंकि US ने देखा कि जो Truman Doctrine है इसकी कामयाबी काफ़ी ज़बरदस्त आ रही है. So along with that they introduced Marshall Plan. Marshall Plan was named after the US Secretary of Defense at that time. What was Marshall Plan? It was an extension of Truman Doctrine to protect Western Europe from economic collapse and communist domination. तो जैसा आप देख रहे हैं कि Truman Doctrine की एक extension है Marshall Plan, and the purpose was again to help these Western countries, to help these European countries, the Western Europe countries, to make themselves rebuild and to strive against the spread of communism, because the Marshall Plan and the Truman Doctrine would provide them all the necessary assistance. So aid under the Marshall Plan was used to construct war-ravaged Europe and also lending for development to newly independent countries in Africa, Asia and Latin America to prevent communism influence in these areas. So Marshall Plan काफ़ी comprehensive था. एक तो इसको यूरोपियन कंट्रीज़ को भी दिया गया ताकि वो अपनी इकोनॉमी को दोबारा बनाएं, अपनी इंडस्ट्रीज़ को दोबारा बनाएं, रोड्स कंस्ट्रक्शन इंफ्रास्ट्रक्चर को दोबारा बनाया जा सके, और इसके साथ जो न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ आ रहे थे जो कि एशिया में मौजूद हैं, जो कि अफ्रीका में हैं, जो कि लैटिन अमेरिका में हैं, तो ये जो इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ आ रहे हैं, सो द एड वॉज ऑल्सो गिवन टू दीज कंट्रीज़ सो डैट दे कैन मेक देम सेल्फ स्टेबल. As they are new countries, they need money, they need assistance, and because of this assistance they would be strong and they would successfully resist the spread of communism. So you can see that US has introduced a very viable and comprehensive policy to contain communism. It's just an image in which you can see the two superpowers trying against each other. एक तरफ US है तो सोवियत यूनियन नीचे है, एंड US ट्राइज टू ओवर कंट्रोल ऑल द कंट्रीज एंड मेक सोवियत यूनियन गो डाउन. दूसरी तरफ अगेन इट्स द रिवर्स, सोवियत यूनियन ट्राइंग अगेन द सेम थिंग टू मेक इट सेल्फ डोमिनेंट एंड टू कंट्रोल यूनाइटेड स्टेट्स एज अ वीकर पार्टी. सो दिस इज यू कैन सी अ स्टेज ऑफ कन्फ्रंटेशन एंड विच वॉज a special characteristic of the Cold War. Communism soon spread to China with the initial backing of Soviet. Chiang Kai-shek government was exiled to Formosa, Taiwan.
तो आप जैसे नजर आ रहा है कि कुछ कुछ जगहों पे तो अमेरिका को कामयाबी मिल रही है, लेकिन एशिया में चाइना में रिवॉल्यूशन आया। चाइना में रिवॉल्यूशन किस तरह आया? बिकॉज यूएस वॉज सपोर्टिंग द कम्युनिस्ट, एंड एज अ रिजल्ट इन चाइना द गवर्नमेंट ऑफ चियांग काईशेक, हु वॉज द रूलर एट दैट टाइम, सो दैट गवर्नमेंट वॉज ओवरथ्रोन, उसको शिकस्त हुई, और चियांग काईशेक वहां से फरार हुए और वो चले गए फार्मूसा। फार्मूसा उस वक्त उनका एक प्रोविंस था, और फार्मूसा को आजकल ताइवान कहा जाता है, तो ताइवान का पुराना नाम फार्मूसा है, जो कि अभी तक वहाँ पे उनकी अपनी एक डिफरेंट गवर्नमेंट है, विच इज़ डिफरेंट फ्रॉम चाइना। तो चाइना से जब वो चले गए ताइवान की तरफ, तो चाइना में जो उस वक्त के लीडर थे माओ ज़ेडुंग, उन्होंने कम्युनिज्म को इन्फोर्स किया, और चाइना आपको पता है कि दुनिया की सबसे बड़ी आबादी है, विच मीन्स कम्युनिज्म स्प्रेड टू अ लार्जर सेक्शन ऑफ द वर्ल्ड, इट स्प्रेड्स टू अ लार्जर पॉपुलेशन ऑफ द वर्ल्ड विद द हेल्प ऑफ सोवियत यूनियन। सो सून कम्युनिस्ट स्प्रेड टू नॉर्थ कोरिया एंड नॉर्थ वियतनाम थ्रू चाइना एंड रशिया बैकिंग। अब चूंकि चाइना भी कम्युनिस्ट बन चुका है, और इसी के साथ बिकॉज ऑफ द वर्ल्ड वॉर नॉर्थ को द कोरिया वॉज डिवाइड इंटू टू पार्ट्स, वन वॉज नॉर्थ कोरिया एंड अदर वॉज साउथ कोरिया, एंड इसी तरह हमारे पास नॉर्थ वियतनाम और साउथ वियतनाम थे। तो नॉर्थ कोरिया वॉज अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ सोवियत यूनियन, एंड थ्रू द इन्फ्लुएंस ऑफ सोवियत यूनियन एंड चाइना, कम्युनिज्म वॉज इंट्रोड्यूस्ड इन नॉर्थ कोरिया, वाइल द साउथ कोरिया वॉज अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ द अमेरिका एंड वेस्टर्न पावर्स, वेस्टर्न यूरोप। सो द कैपिटलिज्म वॉज इंट्रोड्यूस्ड देयर, एंड सिमिलरली द सेम हैपन्ड इन वियतनाम एज वेल। इन नॉर्थ वियतनाम कम्युनिज्म वॉज इंट्रोड्यूस्ड, एंड इन साउथ द कैपिटलिज्म और द डेमोक्रेटिक सिस्टम वॉज इंट्रोड्यूस्ड। सो यूएस सपोर्टेड साउथ कोरिया एंड साउथ वियतनाम। इन द वियतनामिस वॉर द नॉर्थ वियतनाम वॉन एंड यूएस वॉज डिफीटेड, बिकॉज दे वर डिफरेंट सिस्टम्स इन द वियतनाम नाउ, एक में कम्युनिज्म है दूसरे में सोशलिज्म है, और इसकी वजह से दोनों के बीच में एक एक कन्फ्लिक्ट आया, वार स्टार्ट हुई है। तो वार में क्या हुआ? यूएस स्टार्ट सपोर्टिंग साउथ वियतनाम, रशिया सोवियत यूनियन एट दैट टाइम अलॉन्ग विद चाइना स्टार्ट सपोर्टिंग नॉर्थ वियतनाम, एंड इन दिस वॉर देर वॉज मोर कैजुअलिटीज, तकरीबन 30 लाख के करीब वियतनामीज इसमें मारे गए, और इसमें काफ़ी नुकसान अमेरिका का भी हुआ, तकरीबन कोई 50,000 के करीब अमरीकी इसमें जान से हाथ धो बैठे। सो यूएस ऑल्सो सफर्ड वेरी मच, एंड एज अ रिजल्ट द यूएस हैज़ टू पुल आउट ऑफ दिस वॉर, एंड द वॉर वॉज वॉन बाय नॉर्थ वियतनाम। लेकिन इसी असना में ये जो जंग हुई, इसकी वजह से भी दोनों के बीच में कोल्ड वॉर मजीद ज़्यादा हुई, क्योंकि देवर सपोर्टिंग पार्टीज टू फाइट विद ईच अदर, एंड एज अ रिजल्ट दिस टू वर एक्चुअली फाइटिंग थ्रू सम अदर पार्टीज, एंड दिस वॉज रिजल्टिंग इन अगेन मोर एंड मोर कोल्ड वॉर। इन लैटिन अमेरिका यूएस वॉज अगेन हैविंग अ वेरी एम्बेरसिंग सिचुएशन वेन सोवियत यूनियन इंस्टॉल्ड मिसाइल्स इन क्यूबा, एंड सोवियत यूनियन ऑल्सो इन्फ्लुएंस क्यूबा एंड निकारागुआ अगेंस्ट यूएस, जिसकी वजह से अगेन कोल्ड वॉर काफ़ी ख़तरनाक हद तक चली गई। इसमें क्या हुआ? सोवियत यूनियन ने क्यूबा में कुछ मिसाइल्स नस्ब किए, जो कि ज़रा सा अमरीका के करीब मुल्क है, जिसकी वजह से यूएस को ये ख़तरा लापेश हुआ कि सोवियत यूनियन इज़ गोइंग टू अटैक ऑन यूएस थ्रू क्यूबा। एज अ रिजल्ट यूएस फोर्सेज वर आल्सो मोबालाइज्ड, एंड द सिचुएशन वॉज वेरी डेडली, इट वॉज वेरी डेंजर सिचुएशन, इट वॉज अगेन क्लोज टू अ न्यूक्लियर वॉर, एंड थैंक्स डैट दिस सिचुएशन वॉज देन अवॉइडेड, एंड सोवियत यूनियन डी इंस्टॉल्ड द मिसाइल्स एंड रिमूव द मिसाइल फ्रॉम क्यूबा। तो ये भी एक कशीदगी की सिचुएशन दिया। अब आते हैं पाकिस्तान की तरफ, विच लाइज इन साउथ ईस्ट एशिया। सो इन साउथ एशिया पाकिस्तान वॉज गिवन एड एंड फाइनेंशियल सपोर्ट बाई यू एस ड्यूरिंग कोल्ड वॉर, एंड पाकिस्तान बिकम मेम्बर ऑफ सीटो एंड सेंटो फॉर प्रोटेक्शन अगेंस्ट कम्युनिज्म। तो यू एस ने पाकिस्तान को भी अपने इतमाद में लिया, और पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा इमदाद दी गई
under Marshall Plan. And the plan was to make Pakistan strong so that it can block Soviet Union communism policy or expansion policy, because Pakistan is closer to Soviet Union. Aur aisa na ho ki Soviet Union apne neighbors ke saath apne neighbor ke upar attack karke wahan pe communism ko enforce kare. Isliye Pakistan ko chuna gaya, and Pakistan was given a lot of aid during Marshall Plan. And Pakistan was also made a member of CETO and CENTO. CETO and CENTO hum mazid padhenge. They were defense alliances, they were defense treaties, and the aim of these two treaties were to fight against communism, and Pakistan took the membership of both of these organizations. In this picture you can see a situation of the Cold War. The blue represents the capitalistic influence, while the red color represents the communist influence. In this image you can see that how the two superpowers were using the different states for their aims, for their policy. To wo apne khud to jang nahi kar rahe the, but they were using these smaller states of Europe and Asia and Africa, and they were fighting with each other through these small states. So the small states were used like the pawns of the chess. Shatranj ke piyadon ki tarah unhone ye jo choti riyasatein thi ya jo nau abadiyati mamalik the unko use kiya gaya. Again aage badhte hain aur ye dekhte hain ki is Cold War ki wajah se there was a bipolar world. Bipolar world, duniya do poles mein divide ho gayi, duniya do hisson mein taqseem ho gayi. Ek taraf Soviet Union hai jiske paas apne mumalik hain jisko wo satellites ka kehte hain, and all these countries are strongly attached to Soviet Union and they have communism system there. Aur dusre pole pe aapke paas America hai jahan pe capitalism hai, jahan pe democracy hai, and these countries are allied under the leadership of United States. So here we have the capitalism, here we have the communism, and these two blocks are against each other, and we can see that the world has become bipolar. World do hisson mein taqseem ho gayi hai, ek aapka capitalism hai, dusra aapka communism hai. The Cold War divided Europe into two parts, Eastern Europe and Western Europe, with communist and capitalist system respectively. The communist nations were held together by the Warsaw Pact and the capitalist power by NATO Pact. To ye jo Western Europe ke countries hain aur iske sath America hai, to inke beech mein ek muahida hua, and they made NATO alliance. NATO was against a defense treaty between the Western Europe and US. Aur jo dusri taraf hai to wahan pe unhone Warsaw Pact bana diya hai. Warsaw Pact mein Soviet Union aur iske jo Eastern Europe ke ilake hain wo aate hain, and they made another alliance which is against the NATO alliance. So these two alliances are again anti of each other. They are having anti propaganda, they are having a very conflicting situation between each other, they are very antagonistic. Dono ke beech mein kafi kashidgi hai. The other non-European states were also attached with one of the bloc to ensure their safety. Thus the world was divided into two blocs. The two camps possessed nuclear weapons and could destroy the entire planet thousands of times over their nuclear weapons, and each side military was on a hair trigger for the conflict duration. तो अब खतरनाक बात यह है कि जो दो ब्लॉक्स हैं जिनके बीच में कशीदगी है, और दोनों ब्लॉक्स इसलिए खतरनाक है कि दोनों के पास एटमी हथियार मौजूद हैं. ना सिर्फ एटमी हथियार बल्कि इनके पास सोफिस्टिकेटेड मिसाइल्स भी मौजूद हैं जो कि एटमी मवाद को ले जा सकते हैं और काफ़ी दूर तक ले जा सकते हैं, और दोनों एक दूसरे को टारगेट कर सकते हैं. सो लिहाजा दीज टू ब्लॉक्स वर very close to a nuclear war because they have so many weapons, aur inke paas jo nuclear weapons ki tadad hai
वो इतनी ज्यादा है कि ये दोनों ममालिक इस दुनिया को कई दफा खत्म कर सकते थे। इनके पास इतने ज्यादा हथियार थे कि जिससे हमारी तरह की दुनिया बहुत सी दुनियाओं को वो खत्म कर सकते थे। जिसका मतलब ये है कि अगर दोनों के बीच में जंग होती तो दुनिया ना होती, द वर्ल्ड वुड हैव बीन डिस्ट्रॉयड बिकॉज दे हैव सो मैनी वेपन्स, सो मैनी न्यूक्लियर वेपन्स डैट द वर्ल्ड वुड नॉट एग्जिस्ट। एंड दे एंड इवन द मोर रिस्की थिंग वॉज कि दोनों की जो फौजें हैं वो बिल्कुल रेड अलर्ट थी, वो एक बिल्कुल चौकस करी हुई थी। दे वर ऑन अ हेयर ट्रिगर के बिल्कुल ट्रिगर बिल्कुल तैयार था, सिर्फ दबाने की देर थी एंड द टू ब्लॉक्स वुड स्टार्ट फाइटिंग विद ईच अदर। सो इट वॉज अ वेरी हॉरिबल सिचुएशन इन विच दिस कोल्ड वॉर वॉज गोइंग ऑन। विद दिस वी कम टू द एंड ऑफ टुडेस यूनिट। बिफोर आई क्लोज लेट्स हैव अ समरी ऑफ टुडेस लेक्चर। डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी डिस्कस द टॉपिक ऑफ कोल्ड वॉर which was a conflict that started after World War II. World War II ke baad ye jo grand alliance thi jisme Soviet Union, jisme US aur jisme Great Britain shamil the, to ye alliance toot gayi. Ye jangi azim mein sirf apne mafadat ke liye ek saath hui thi, lekin jangi azim ke baad unke beech ke jo ikhtilafat hain wo samne aa gaye aur jiski wajah se ye alliance टूट गई। इस अलायंस के टूटने की वजह से अगेन देर वॉज अ वेरी कन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन, द सिचुएशन वॉज वेरी टेरेबल। इन आफ्टर पोस्ट वर्ल्ड वॉर टू द टू ब्लॉक्स वर हैविंग अ सोर्स ऑफ कन्फ्लिक्ट, दे वर इन अ स्टेट ऑफ वॉर, दे वर प्रोपेगेंडा अगेंस्ट इच अदर, दे वर स्प्रेडिंग प्रोपेगेंडा अगेंस्ट इच अदर। वो एक दूसरे को आंख नहीं बांधते, एक दूसरे के खिलाफ उनके दिल में नफरत दिया। इट वॉज अ स्टेट ऑफ कॉन्स्टेंट कन्फ्लिक्ट एंड टेंशन एंड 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 प्रोपेगेंडा अगेंस्ट इच अदर एंड दे वर नॉट एक्चुअली इन अ स्टेट ऑफ वॉर बट दे वर इन अ स्टेट ऑफ प्रॉक्सी वॉर, दे वर इन्वॉल्व इन वेरी कन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड एंड ट्राइंग टू इन्फोर्स देर आइडियोलॉजीज ऑन द अदर। दिस सिचुएशन रिप्रेजेंट्स द फेज ऑफ द कोल्ड वॉर। जबकि दोनों के बीच में कोई वॉर तो नहीं हो रही है, लेकिन दोनों के बीच में एक टेंस सिचुएशन है, एक कशीदगी है, एक एक बेचैनी की फिजा है और दोनों एक दूसरे को खत्म करने की कोशिश में लगे हुए हैं। सो दिस सिचुएशन रिप्रेजेंट्स द सिचुएशन ऑफ कोल्ड वॉर। आखिर ये कब शुरू हुई? सो द हिस्टोरियंस डिड नॉट ट्रेस द डेट ऑफ द कोल्ड वॉर बिकॉज इट हैज अ ग्रेजुअल एस्केलेशन, ये आराम आराम से बढ़ती गई है। कुछ के मुताबिक इसका जो सोर्स है या जिसका जो स्टार्ट है वो 1917 है, व्हेन देयर वाज रशियन रिवॉल्यूशन एंड बिकॉज ऑफ दैट देयर वाज कम्युनिज्म इन सोवियत यूनियन। बट अगेन एज वी कैन सी देयर वर मेनी रीजंस फॉर द कोल्ड वॉर। एक जो सोवियत यूनियन के दिल में सस्पेशन है वो ये कहते हैं कि 1917 में कम्युनिज्म आया बट टिल 1933 US was not having or establishing relation with Soviet Union, therefore it was a cause of suspicion to them. Similarly, the United States did not inform Soviet Union about their Manhattan project in which they were making atomic bomb. Isi ke saath they also think that US make delay in opening second front against German during World War II. इसी के साथ US did not inform them of the dropping of bomb over Hiroshima. इसी के साथ सोवियत यूनियन के जो दिल में जो सस्पेशन थी वो तो बता दी। अब US की जो सस्पेशन है वो ये है कि सोवियत यूनियन कंप्लीटली रिफ्यूज्ड टू कंस्ट्रक्ट द एरियाज विच वर डिस्ट्रॉयड बाय द वॉर। ओनली सोवियत यूनियन से इट विल ओनली कंस्ट्रक्ट द एरियाज विच आर अंडर इट्स इन्फ्लुएंस। इसी के साथ यूनाइटेड स्टेट्स आल्सो थिंक दैट सोवियत यूनियन इनफोर्सेस एंड इट स्प्रेडेड कम्युनिज्म थ्रू आउट द वेस्टर्न यूरोप विच वर अंडर इट्स इन्फ्लुएंस। इसी के साथ उन्होंने बर्लिन वॉल जो बनाई सोवियत यूनियन ने, इसकी वजह से भी यूनाइटेड स्टेट वॉज वेरी एप्रीहेंसिव। सो देर वर अगेन एप्रीहेंशंस ऑन बोथ साइड्स, दोनों के दिलों में खदशात रहे हैं, खौफ रहे हैं एंड बोथ ऑफ दीज आर अगेंस्ट striving against each other.
सोवियत यूनियन हमेशा ये सोचता रहा है कि यूएस उसकी जो आइडियोलॉजी है उसको ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है. यही फीलिंग्स यूएस के दिलों में भी थिया. एंड अगेन एज वी कैन सी डैट सो आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू दीज कंट्रीज वर ट्राइंग टू डिस्ट्रॉय ईच अदर. दे वर ट्राइंग टू मेक द इन्फ्लुएंस ऑफ देम सेल्फ स्प्रेड थ्रू अ लार्जर पार्ट. इन नॉर्थ कोरिया द टू वर अगेन इन द सिचुएशन ऑफ नॉर्थ कोरिया एंड साउथ कोरिया एंड नॉर्थ वियतनाम एंड साउथ वियतनाम. दीज कंट्रीज वर एक्चुअली इन अ स्टेट ऑफ वॉर विद ईच अदर बट दे वर फाइटिंग द वॉर विद द हेल्प ऑफ अदर पार्टीज एंड एज अ रिजल्ट द सिचुएशन वॉज गेटिंग मोर एंड मोर सीरियस. इसी के साथ यूनाइटेड स्टेट इंट्रोड्यूस डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोग्राम्स. इट इंट्रोड्यूस ट्रूमन डॉक्ट्राइन. इट इंट्रोड्यूस मार्शल प्लान टू कंटेन कम्युनिज्म टू स्टॉप द इन्फ्लुएंस ऑफ कम्युनिज्म विच वॉज अगेन डिसलाइक बाय सोवियत यूनियन. तो आखिर में क्या हुआ, हर पार्टी अपने जो एक्शंस हैं उसको ठीक जान रहा है और जो बाकी पार्टी कर रही है उसमें उसको सिर्फ बुराई ही बुराई नजर आ रही है. सो ईच ऑफ द टू ब्लॉक्स वॉज सीइंग अ गुड इन देयर एक्शंस एंड एन ईवल इन द एक्शन ऑफ अदर. इन दिस काइंड ऑफ सिचुएशन देर कुड नॉट बी एनी पीस एंड द टू स्टेट्स वर इन अ सिचुएशन ऑफ कन्फ्लिक्ट, आइडियोलॉजिकल कन्फ्रंटेशन एंड इन अ प्रॉक्सी वॉर. दिस वॉज ऑल अबाउट द कोल्ड वॉर. इंशाल्लाह इन द नेक्स्ट टॉपिक वी विल स्टडी द इफेक्ट ऑफ कोल्ड वॉर. With this, I close this unit. I hope you have understand. I wish you best of luck. Allah Hafiz.